आशुरा के दिन एक हदीस जो मुहदसिन के दरमियान में मुख्तल भी है क्या है जो इस दिन अपने आप पर और अपने घर वालों पर थोड़ा दिल खोल के खर्च करेगा अल्लाह उसे अगले साल तक एक साल तक फ़ख्र फाक़े से और फकीरी और मजबूरी से उसे महफूज रखेंगे यानी उसे बरकत के फ़ैसले करेंगे ये हदीस मुहदसिन के नज़दीक मुख्तलफ भी है यानी बाज मुहदसिन इस हदीस को सही मानते हैं काबिल अमल मानते हैं बाज़ मुहदसन इसे मन घड़त मानते हैं जो मुहदसिन इसे अमल के काबिल मानते हैं अगर कोई आदमी दीनत दार है तुम्हें अमानत दारी से उम्म तक इल्म पहुँचाना है तो किसी हदीस के बारे में जब दोनों तरफ की राय हो तो अमानत दारी यह है कि इधर की भी राय सुनाओ उधर की भी राय सुनाओ एक तरफ की बात करके उम्मत को जहालत में और पर्दे में रखने की जरूरत नहीं है आजकल लोगों के क्लिप चले हैं एक साहब ऐसे ही टेबल लगा के बोल रहे हैं उन्होंने मन, का, इन्होंने मन का, उन्होंने फलां का। उसके बाद दूसरे लोगों ने जिन्होंने साबित माना उनके भी तो नाम है के। वो क्यों पढ़े नहीं जा रहे हैं तुमसे वो क्यों गिनाए नहीं जा रहे हैं हजरत जाबिर पांच साहबा से रिवायत है हजरते जाबिर रजी अल्लाह तला हजरत मसूद रजी अल्लाह तला हज़रत अबू सैद खुदरी रजी अल्लाह उतन उमर रज़ील्लाजरत उमर से मौकूफ़न पाँच सहाबा से रिवायत है कि जो आशूरा के दिन अपने ऊपर और अपने घर वालों पर थोड़ा दिल खोल के खर्च करेगा अल्लाह उसे अगले साल तक उसके घर में खुशहाली और खुशादगी रखेंगे अब यह हदीस मन घड़त है या काबिल अमल है इस सिलसिले में इमाम बेही फरमाते हैं ये हदीस अमल के काबिल है इमाम सखावी फरमाते हैं ये हदीस अमल के काबिल है इमाम मनावी फरमाते हैं यह हदीस अमल के काबिल है अली क़ारी फरमाते हैं सईद इबन मसीब और हजरत सफियान इबन उना सफियान सौरी मसल अहल हदीस के आलिम दीन अब्दुल्लामा मु, मु, मुबारकपुरी रहमत ला जिनकी किताब मरातुलमफाती हदीस की किताब है इन सब मुहदसन की तहरीरें हैं कि ये लोग इस हदीस को काबिल अमल मानते हैं मन घड़त नहीं मानते दूसरे मुहदसन हैं जो उसे मन घड़त भी मानते हैं तो ऐसे मौके पर उम्मत को यह कहा जाएगा यह हदीस बिल्कुल मन घड़त है ऐसा नहीं कहा जा सकता दोनों तरफ की राय है आप अमल करना चाहें करें नहीं करना चाहें ना करें लेकिन एक तरफ़ की बात सुनाना यह खियानत है अपने घर वालों पर उसाद करने का मतलब क्या है थोड़ा आज इफ्तार में अच्छा ला लो अपनी वालदा को हदिया दो अपनी बीवी को हदिया दो अपने बच्चों को दो जो तुमसे हो सकता है थोड़ा ज़्यादा खर्च करो बस दिल खोल के खर्च करने का मतलब है नहीं तो भी कर्जे ला ले कर, सड़कों पे खड़े होकर शरबत की सबीलें लगाकर देगे देगें कर, आने जाने वाले की गर्दन पकड़ पकड़ के खाए तो आशिक रसूल नहीं खाए तो गुस्ताख रसूल मुंडी दवा दवा के खिला खिला के भेजने का मतलब नहीं है इस हदीस में सिर्फ ये है कि अपने ऊपर अपने घर वालों पर बस घर वालों में गली वाले नहीं आते घरवालों में रोड पे जाने वाले नहीं आते अगर वो सब भी आते तो पूरी प्रॉपर्टी में भी आते अल्लाह ताला से दुआ है कि अमल की तोफीक नसीब फरमाए